आपने ऑस्कल्टेशन, अच्छा परकशन का जो है वो मैं एक बता दूं कि अक्सर तो परकशन नहीं की जाती है, लेकिन परकशन के लिए अगर फर्ज करें ये राइट हार्ट बॉर्डर है, ये लेफ्ट हार्ट बॉर्डर, तो प्रिंसिपल ऑफ परकशन है एक, वो प्रिंसिपल परकशन आपने शायद याद नहीं होंगे आपको, ऑलवेज मूव फ्रॉम रेजोनेंट टू डल एरिया, दैट इज अ प्रिंसिपल, ऑलवेज मूव फ्रॉम अ रेजोनेंट टू डल, ये रेजोनेंट है, ये डल आ गया, ये डल अपर बॉर्डर ऑफ द लिवर आ गया, इसलिए ये रेजोनेंट टू डल मूव कर रहा हूँ, ये प्रिंसिपल है ऑफ परकशन। दूसरा प्रिंसिपल ये है कि ये अपर बॉर्डर ऑफ द लिवर है, तो मेरा जो ये प्लेक्सीमीटर है, दैट इज अ प्लेक्सीमीटर, ये है प्लेक्सर, जो राइट मिडिल फिंगर है दैट इज अ प्लेक्सर, ये जो लेफ्ट की है प्लेक्सीमीटर है, तो माय प्लेक्सीमीटर शुड बी पैरेलल टू द बॉर्डर ऑफ द विसरा, ये मेरा पैरेलल है, ये लिवर के पैरेलल, दैट इज द सेकंड प्रिंसिपल ऑफ परकशन। थर्ड प्रिंसिपल ऑफ परकशन जो लाइन ऑफ परकशन है, लाइन ऑफ परकशन राइट एंगल, लाइन ऑफ परकशन क्या है, ये बॉर्डर है, लाइन ऑफ परकशन है राइट एंगल, ये लाइन ऑफ परकशन है। मैं परकशन जो है वो ऐसे तो नहीं कर रहा, मैं परकशन ऐसे कर, ऐसे कर, तो लाइन ऑफ परकशन ये बॉर्डर है लिवर का, लाइन ऑफ परकशन जो है, यार एक मिनट सॉरी यार, लाइन ऑफ परकशन क्या है, ये 90 के ऊपर मेरी लाइन ऑफ परकशन है, ये मेरा प्लेक्सीमीटर है जो कि पैरेलल टू दी बॉर्डर ऑफ दी विसरा है, ठीक, और मूव मैं कर रहा हूँ रेजोनेंट टू डल एरिया, दैट इज अ प्रिंसिपल। अब ये प्रिंसिपल मैं इधर अप्लाई कर रहा हूँ, ये अगर हार्ट बॉर्डर है, ये हार्ट बॉर्डर है, अब भी करते तो नहीं है इस मेथड को अक्सर, तो मेरा प्लेक्सीमीटर यूं होगा, ये पैरेलल, और मैं मूव कर रहा हूँ रेजोनेंट टू डल एरिया, और मेरी लाइन ऑफ परकशन क्या है, ये है ना लाइन ऑफ परकशन, तो ये बॉर्डर के लाइन ऑफ परकशन ये 90 डिग्री की बनती है, तो ये आप राइट बॉर्डर करते नहीं है, लेकिन मैं आपको जैसे एग्जांपल दे रहा हूँ, प्रिंसिपल्स ऑफ परकशन क्या है, रेजोनेंट टू डल, और फिर प्लेक्सीमीटर जो है पैरेलल टू द विसरा, एंड 90 टू द लाइन ऑफ परकशन, लाइन ऑफ परकशन शुड बी 90 परपेंडिकुलर राइट एंगल, तो यही मैं इधर अप्लाई कर रहा हूँ। अब रह गई इसकी जो ऑस्कल्टेशन है, ऑस्कल्टेशन के लिए ज़रूरी है कि सबसे पहले आप एपेक्स बीट देखें, क्योंकि माइटल एरिया वही है जहाँ पर एपेक्स बीट है, तो फॉर एग्जांपल ये मैंने एपेक्स बीट देख ली, ये इसका ये दिस इज माइटल एरिया। अब जब आपने ऑस्कल्टेट कर रहे हैं तो देखें कि ये आपका डायाफ्राम है, ये बेल है, राइट, ये डायाफ्राम है, तो ये डायाफ्राम है, जब यूज़ करनी होगी बेल तो फिर आप इसको ओपन करेंगे, तो आप डायाफ्राम से शुरू करना है, माइटल एरिया पे रखना है, और साथ ही आपने कैरोटिड पे हाथ रखना, दैट इज़ इम्पॉर्टेंट कि आपने टाइम करना है फर्स्ट हार्ट साउंड को, डुक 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 डुक, फिर आपने ट्राइकस्पिड एरिया, फिर एक छोड़ के फिर दोबारा फिर रख लो एक मरतबा, पल्मोनरी एरिया, एओर्टिक एरिया, तो पहले मैंने क्या किया, माइटल एरिया, इसको मैंने सुना, फिर मैं ट्राइकस्पिड एरिया पे आया हूँ, फिर मैं पल्मोनरी एरिया, फिर मैं एओर्टिक, यहाँ पे इन चारों में टाइमिंग के लिए तो एक ही मरतबा सफिशिएंट है, तो आपको पता तो लग गया कि कौन सी हार्ट साउंड फर्स्ट सेकंड कौन सी है, तो ज़रूरी नहीं है कि यहीं पे हर वक्त हाथ रखने, कोई ज़रूरत पड़े तो रख लें, मतलब एक मतलब टाइम ही करना है ना, टू फर्स्ट हार्ट साउंड, सेकंड हार्ट साउंड। जब आपने इनको सुन लिया उसके बाद आपने डिटेल एग्जामिनेशन करनी है इन्हीं एरिया का। अब जो माइटल एरिया है यहाँ पर आपने देखना है कि को पैन सिस्टोलिक मर्मर तो नहीं है जो रेडिएट कर रही है, ये पैन सिस्टोलिक मर्मर ऑफ एमआर माइटल रीगर्ज, ये इधर भी जाएगी, ये इधर भी जाएगी। माइटल स्टेनोसिस के लिए आपने बेल खोलनी और माइटल एरिया पे रख के फिर पेशेंट को टर्न कर, उसको कहना है लंबा सांस अंदर ले, बाहर निकाले, रोके। यहाँ पे आपने मिड डायस्टोलिक मर्मर ऑफ माइटल स्टेनोसिस सुननी है, लाउड फर्स्ट हार्ट साउंड, ओपनिंग स्नैप एंड मिड डायस्टोलिक murmur with pre-systolic accentuation if there is no atrial fibrillation.
इसके बाद ये माइटल एरिया हो गया। इसके बाद आपने ट्राइकस्पिड एरिया पे आपकी दो चीज़ें हैं, वेंट्रिकोसेप्टर डिफेक्ट की पैन सिस्टोलिक मर्मर और टीआर की मर्मर, जो पैन सिस्टोलिक मर्मर है। इधर आपने कहना है सांस ले, जब सांस लें जो वीएसडी की मर्मर है वो फिक्स रहेगी और जो टीआर की मर्मर है वो इंक्रीज हो जाएगी ऑन इंस्पिरेशन, पैन सिस्टोलिक। तो ये देख लें। इसके बाद दोबारा पल्मोनरी एरिया को देखें, लाउड P2 या कोई मर्मर। एओटिक एरिया पे आए, ख़ास तौर पे एजेक्शन सिस्टोलिक मर्मर ऑफ एओटिक स्टेनोसिस, और यहाँ पे इसकी रेडिएशन भी देखें। इसके बाद आप पेशेंट को बिठाएं और बिठा के आप ये एओटिक एरिया 2 बिठा के सुनते हैं एओटिक रीगर्ज के लिए। ये एओटिक रीगर्ज के लिए है, ये एओटिक स्टेनोसिस के लिए था, ये एओटिक रीगर्ज के लिए है। तो आप बिठा के ये लंबा सांस अंदर लें, बाहर निकालें, रोकें। जब ये पेशेंट बैठ सांस ले लें, अब अगर एक पेशेंट बैठ गया है तो आप पीछे से उसकी ना बायलैटरल क्रेपिटेशंस भी सुन सकते हैं, क्योंकि अक्सर हार्ट फेलियर के केस होते हैं। अडीमा भी चेक कर सकते हैं, सेकल अडीमा भी चेक कर सकते हैं। अब आखिरी चीज़ यार, इमरान तू तंग तो नहीं हो रहा? इसके लिए मेरा असल बंदा दौड़ गया, वो आया नहीं है। चलो जी।